गाइस, देख रहे हैं आप मेरे हाथ में क्या है? कर्लर और क्रिम्पर, वो भी इतने कम प्राइस में मेसो पे मुझे मिला है। एक्चुअली इसकी प्राइस है दोनों की मिलकर ऑफर में मुझे मिल रहा था 345 में। तो देखते इसकी अनबॉक्सिंग करके। तो फिर पहले हम क्रिम्पर देखते हैं ये क्रिम्पर। आप देख सकते हैं क्रिम्पर का बॉक्स कुछ इस तरह मिला है और ये स्ट्रेटनर का और क्रिम्पर का बॉक्स मुझे एक जैसा ही ये दोनों। और इसके अंदर देखते हैं क्या है। तो कुछ इस तरह से हमें मिला है। ओके, तो थोड़ी सी मुझे इसकी वायर कुछ कम लग रही है। ओके, और इसका ये जो बटन है वो भी ऑन ऑफ का इसके अंदर है, शायद से आप देख सकते हैं। तो वो जरा यूज करते वक्त हमें थोड़ा अनकंफर्टेबल लगेगा। ये यहाँ जाना चाहिए था बटन। ओके, तो ठीक है, हम यूज करके देखते हैं। ये बहुत जल्दी गर्म हो जाता है और इससे मैंने इसे ऑन कर दिया। अभी हमें क्या करना है, छोटे छोटे सेक्शन में लेके बालों को क्रिम्पिंग करनी है। और अगर आपने ज्यादा बाल का सेक्शन ले लिया तो क्या होगा, क्रिम्पिंग अच्छे से हो नहीं पाती और फिर लोगों को लगता है कि मशीन अच्छी नहीं है। तो क्या करना है, छोटे छोटे सेक्शन लेने हैं कुछ इस तरह से। मैं आपको दिखाती हूँ। ओके, और हमें इस तरह से इसे 25-26 मिनट तक होल्ड करके रखना है। सॉरी, सेकंड तक होल्ड करके रखना है। इसे कुछ इस तरह से दबाना है। वाव, आप देख सकते हैं अभी तक मशीन इतनी गर्म भी नहीं हुई है और इतने अच्छे से क्रिम्पिंग हो रही है। तो इससे भी और हॉट होने के बाद इससे और अच्छी क्रिम्पिंग होगी। तो इतने कम गरम मशीन में भी इतने अच्छे से क्रिम्पिंग हुई है, आप देख सकते हैं। तो आगे हम देखते हैं कर्ल्स क्या कैसे काम करती है मशीन। ओके, तो ये है हेयर कर्लर, आप देख सकते हैं। तो चलो इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। इसमें कुछ इस तरह से हेयर कर्लर है और इसकी वायर अच्छी खासी लंबी है, देख सकते हैं। और ये इसका स्टैंड है, मतलब आप इसे नीचे रख सकते हो और ये बस आप इसे प्रोटेक्ट कर सकते हो, आपको इससे चटका नहीं लगेगा। तो हम यूज़ करके देखते हैं। इसे भी छोटे छोटे सेक्शन में लेके हमको कर्लर करना है। ये कर्लर मशीन कुछ इस तरह से करके हमें इसे भी 25-26 सेकंड तक रखना है। इसे थोड़ा सा और गर्म होने देते हैं। और इसे इसके अंदर ऐसे डाल के कुछ इस तरह से हमें थोड़ी देर के लिए वेट करना है। आप देख सकते हैं कितने प्यारे प्यारे कर्ल्स आए हैं। और ये जो कर्ल्स हमें अगर फंक्शन में जाएंगे तो 2 से 3 घंटा अच्छे से रहेंगे। और अगर आपने फिक्सर लगाया, हेयर फिक्सर के बाद ये 5 से 5.5 घंटे तक अच्छे से वही सेट रहेंगे। तो आप देख सकते कितने प्यारे कर्ल्स आए हैं।
तो दोस्तों, अगर आपको भी ये प्रोडक्ट खरीदना हो तो आप मेरे लिंक पे जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसे परचेस कर सकते हो, और आप मीशो पे भी जाके इसे परचेस कर सकते हो। मैंने बहुत सारी साइट पे जाके कंपेयर किया था इसकी प्राइस, पर मुझे जो मीशो पे अच्छी ऑफर मिली उसमें मुझे ये ज़्यादा रिजनेबल लगा। तो अगर आपको ये इसमें से कोई भी इंफॉर्मेशन हेल्पफुल मिली हो, इससे आपको थोड़ा भी फायदा बेनिफिट मिला हो, तो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट ज़रूर करना। बाय बाय।